क्या आपने भी कभी छींक रोकने की कोशिश की है? अगर हाँ तो कभी रोकना भी मत, वरना आपकी जान भी जा सकती है। बताता हूँ कैसे। गाइस, छींक रोकने का मतलब है एक जोर का प्रेशर अंदर ही अंदर दबा लेना, और यह प्रेशर सीधा आपके दिमाग तक जा सकता है, जिससे आपके दिमाग की नस भी फट सकती है और कभी कभी नाक से खून और कान के पर्दे भी फट सकते हैं। कई मेडिकल रिपोर्ट्स के मुताबिक छींक को जबरदस्ती रोकने से आपके गले की नस भी फट सकती है। अब आप भी सोच रहे होंगे भला एक छींक रोकने से ये सब कैसे होगा? तो देखो, जब आप छींकते हो तो आपकी नाक से हवा लगभग 150 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बाहर निकलती है। अब आप खुद ही सोचो, अगर वही हवा अंदर रह जाए तो क्या होगा? और यह आपके फेफड़े, गले और ब्लड वेसल्स पर प्रेशर बनाती है। तो अब अगली बार छींक आए तो रोकना मत, वरना खत्म। बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।